अगर कभी बर्फ में जमा कोई एलिगेटर आपको दिखाई दे तो हीरो बनकर उसे बाहर निकालने की कोशिश गलती से भी मत करिएगा, नहीं तो सारी हीरोपंती वहीं फुस हो जाएगी। दरअसल ज्यादातर एलिगेटर्स अक्सर सर्दियों के मौसम में ऐसा करते हैं ताकि वो लो टेम्परेचर में सरवाइव कर सके, और इसके लिए ये अपने मेटाबॉलिज्म और हार्ट रेट को स्लो करके किसी जमी हुई झील में इस तरह खुद को कई महीनों के लिए जमा लेते हैं। लेकिन अगर इस दौरान कोई इन्हें बाहर निकालने की कोशिश करता है तो टेम्परेचर चेंज होने के कारण या तो एलिगेटर टपक जाता है या फिर डिफेंस अटैक करके निकालने वाले को टपका देता है।